फैक्ट नंबर 1, एक सामान्य मनुष्य अपने पूरे जीवन काल में लगभग 2 लाख किलोमीटर चलता है। फैक्ट नंबर 2, शरीर में 1% पानी की कमी होने पर हमें प्यास लगती है और 10% पानी की कमी होने पर हम मर भी सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, मैड्रक एक ऐसा पौधा है जिसका शक्ल इंसानों से मिलता है तथा इसे काटने पर इसमें से बच्चों जैसी रोने की आवाज़ आती है। फैक्ट नंबर 4, क्या आप जानते हैं यूलान मैग्नोलिया नाम के पेड़ का फूल पक्षियों की तरह दिखता है। फैक्ट नंबर 5, महिलाओं की पूरी जिंदगी का 1 साल यह सोचने में निकल जाता है कि आज मैं क्या पहनूं।